काश ये ट्रिक आपको पहले पता होती तो नौकरी जिम में होती आपके। नाव धारा का सवाल देखो, एक नाव अपस्ट्रीम जाती है 375 मीटर 30 मिनट में, फिर वापस आती है धारा की दिशा में 18 मिनट में। तो नाव की शांत जल में चाल और धारा की चाल का रेशियो पूछा है। देखो डिस्टेंस सेम है, क्या करना, ऊपर ज्यादा वाला टाइम लिखो 30 मिनट, नीचे कम वाला टाइम लिखो 18 मिनट। ये काट लीजिए, किससे कट रहा है, 6 से, 5/3 जोड़ो घटाओ आंसर निकालो। 5 + 3/5 - 3 कितना हो गया मेरे दोस्तों, ये हो गया 8/2 4/1। यही नाव की स्टिल वाटर की स्पीड और करंट धारा की स्पीड का रेशियो है 4:1। दुनिया में कहीं भी चले जाओ, इससे जल्दी सवाल नहीं किया जा सकता मेरे प्यारे भाई। सवाल कोई भी हो, कोई भी एग्जाम का हो, तरीका यही लगाना, करके दिखाएं।